दोस्तों हमने इस केज में फिंचेस के 3 पेयर को छोड़ा हुआ है, जिन्होंने यहाँ पे घोंसला बनाकर अंडे भी दे रखे थे और अंडों को रखे हुए आज 14 दिन पूरे हो जाते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आज हम अपनी फिंचेस की मटकी को देखते हैं तो दोस्तों फिंचेस के दोनों अंडे हैज हो जाते हैं और उन दोनों ही अंडों में से चिक्स बाहर निकल आते हैं, जो कि काफी ज्यादा प्यारे और बहुत छोटे भी हैं। अभी इनको निकले हुए सिर्फ 3-4 घंटे ही हुए हैं। आप देख सकते हैं, आपको दोनों ही चिक्स नजर आ रहे होंगे। ये जो मेल फीमेल आप देख रहे हैं दोस्तों, ये इन्हीं बर्ड्स के बच्चे हैं। दोस्तों अगर आप फिंचेस बर्ड्स की और भी अपडेट्स लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें।